पेंड्रा के जंगलों में ड्यूटी करते हुए एक बहुत ही खूबसूरत सफ़र के साथ मैं शक्ति सिंह, ट्रेन मैनेजर। इस तरह से पहाड़ों को तार से बांध के रखा गया है ताकि कोई भी पत्थर टूट फूट के रेलवे ट्रैक को जाम ना करे। बहुत खूबसूरत सीन। यहाँ आसपास जंगली जानवर भी है, सुनने में आता है भालू और बहुत सारा जंगली जीव यहाँ पाए जाते हैं। आसपास कहीं झरना का आवाज़ आ रहा है।